संत सरल चिति जगत हिते जानि सुभाउ स्नेह। बाल विनय सुनि करे कृपा राम चरण रति देहु सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, संत सरल हृदय और जगत के हितकारी होते हैं। उनके ऐसे स्वभाव और स्नेह को जानकर मैं विनय करता हूँ। मेरी इस बाल विनय को सुनकर कृपा करके श्री राम जी के चरणों में मुझे प्रीति दें। बहुरी बंद खल गन सति भाए जे बिनु काज दाहिने उबाए। परहित हानि लाभ जिन केरे उजरे हर्ष विषाद बसेरे। इस चौपाई का अर्थ है, अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजड़ने में हर्ष और बसने में विषाद होता है। हरि हरि जस सिरा के सिराहु से पर काज भट सहस वाहु से। जे पर दोष लखहि सह साखी परहित घृत जिनके मन माखी। इस चौपाई का अर्थ है, जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा की चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ कहीं भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है उसी में बाधा देते हैं, और दूसरों की बुराई करने में सहस्त्रबाहु के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं। तेज कृषानु रोष महिषेशा अगे अवगुण धन धनी धनेशा। उदय केत समहित सब ही के कुंभकर्ण सम सोवतनी के। जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप और अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी है, जिनकी बढ़ती ही सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। परिय काजु लग तनु परिहरही जिमिहि में उपल कृषि दल हरही। बंदउ खल जस शेष सरोसा सरस सहस बदन वर नय पर दोसा। इस चौपाई का अर्थ है, जैसे ओले की खेती का नाश करके अपने आप ही गल जाती है, वैसे ही दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के मुख के समान प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनि प्रभु पृथुराज समाना परयग सुनय सहस दस काना। बहुरी सकृत सम विनवउ तेहि संतति सुरानीक हित जेहि। इस चौपाई का अर्थ है, पुनः उनको राजा पृथु जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा मदिरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरानीक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वज्र जेहि सदा प्यारा सहस नयन पर दोष निहारा। इस चौपाई का अर्थ है, जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अति मीत हित सुनत जरहि खल रीत। सिया राम जाने पान जुग जोरि जन
बिनती करहीं सप्रीति सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। मंगल भवनीय मंगलहारी द्रभूष दशरथि अजर बिहारी। इस दोहे का अर्थ है, दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिश की निहोरा तिन निज ओर न लाभऊ भोरा। बायस पाले हैं अति अनुरागा होई निरामिष कबहु की कागा। इस चौपाई का अर्थ है, मैंने अपनी ओर से विनती की है परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए परंतु वे क्या कभी मांस को त्याग सकते हैं। बंधु संत असज्जन चरना दुख प्रदेव भय बीच कछु बरना। बिचुरत एक प्राण हरि लेई मिलत एक दुख दारुण देई। इस चौपाई का अर्थ है, मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं परंतु उनसे कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख होता है। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी और असंतों का मिलना। उपज एक संग जग माही जलज जोक जिम गुण विल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु जनक एक जग जलधि अगाधु। इस चौपाई का अर्थ है, दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्पण और स्पर्श से सुख देता है किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भले अन्य भले निज निज कर तूती लहते सुहज अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु गरले अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई जो जेहि भावनिक तेहि सोही। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्म नाशा और हिंसा करने वाला व्याध। इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाए पे लहै निसात लहै नीचा यह नीच। सुधा सराहे अमरता गरल सराहे तुमीच। सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। खले अघ्य गुण साधु गुण गाहा उभय उपारिद उदधि अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों
की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले उपोच सब विधि उपजाए, गनि गुनि दोषे वेद विल गाए। करहि वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच अभिगुण साना। इस चौपाई का अर्थ है, भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनके अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवे ऊंची अरु नीचू, अमिय सुजीवन मारहु मीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लच्छी अलच्छी रंकी अबुनीसा। काशी मगसुर सर क्रम नासा, मरु मारव मही देव गवासा। सरग नरक अभिगुण विगान विरागा, निगमागम मन गुण दोष विभागा। इन लाइनों का अर्थ है, दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति, दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष, सुजीवन यानी सुंदर जीवन, मृत्यु, माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता, रंक राजा, काशी मगध गंगा, कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा, ब्राह्मण कसाई, स्वर्ग नरक, अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व की निकरतार। सिया राम संत हंस गुण गाए पय, परिहर बारी विकार। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय जय राम। इस दोहे का अर्थ है, विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव करम बरियाई, भले प्रकट बस चुकई भलाई। इस चौपाई का अर्थ है, विधाता जब इस प्रकार हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारि हरिजन जिम लेहि, दल दुख दोष विमल जसु देहि। खलउ करहि भल पाए सुसंगु, मिटै न मलिन स्वभाव अभंगु। इस चौपाई का अर्थ है, भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखि सुबेश जग वंचक जेहू, बेश प्रताप पूजियहि तेहू। उग्रहि अंत न होए निवाहू, काल ने मिज मिरावन राहू। इस चौपाई का अर्थ यह है, जो वेशधारी ठग है, उन्हें भी अच्छा साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े हो ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कियउ कुबेश साध सन मानू, जिम जग जामवंत हनुमानू।
हानि कुसंग सुसंगति लाहू, लोकहु वेद विदित सब काहू। इस चौपाई का अर्थ है, बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ाए रज पवन प्रसंगा, की चहि मिलय नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरहि राम देहि गुणगारी। इस चौपाई का अर्थ है, पवन के संग से धूल आकाश में चढ़ जाती है और वही नीच नीच की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर से तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर से तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारिक होई, लिखिए पुराने मंजू मसी सोई। सोई जले अनल अनिल संघाता, होई जलद जल जीवन दाता। इस चौपाई का अर्थ है, कुसंग के कारण धुआं कलिक हो जाता है और धुआं सुरंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। जय श्री राम। इससे आगे कल पढ़ेंगे।